सत श्री अकाल दोस्तों हमारे पास जो फ़ोन आया था POCO X5 Pro का, तो आपने देखा कि फुल शॉट फ़ोन था, लेकिन अब देखिए पूरा पावर ऑन हो चुका है फ़ोन। तो आपके सामने मैंने पूरा ट्यूटोरियल किया और इसमें कुछ भी नहीं करना आपने, जैसे मैंने इसके अंदर किया है। जब भी आपके पास VBAT फुल लाइन शॉट आए तो आपने क्या करना है, जस्ट मेरा वीडियो देखना है और इस फॉल्ट को क्लियर कर लेना है। थैंक यू सो मच एवरीवन, थैंक्स फॉर वॉचिंग। 픽셀 하나까지 all check, no mistake. 기판 위 master, my skill is the way. Got the new technology leading the game. 이제부터 우리 미래를 make it bright. We are the best Kmax training center.